वेलकम टू इजी वे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बायोलॉजी के इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। ठीक है, सभी कम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है बायोलॉजी का वो हम लोग बात करने हैं। बायोलॉजी के जितने भी बायोलॉजी का सिलेबस है तो इसे हम लोग कह सकते हैं बायोलॉजी का शॉर्ट नोट्स। ठीक है, बायोलॉजी के शॉर्ट नोट्स इस वीडियो में हम लोग बात देखने वाले हैं। तो इस वीडियो में जब बायोलॉजी के जो भी कॉन्सेप्ट है, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हम लोग डिटेल में नहीं बात करेंगे, सिंपल वन लाइन में बात करेंगे। वन लाइन है जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है कि एरिस्टोटेल ही इज नोन एज फादर ऑफ बायोलॉजी एंड एल्सो कॉल्ड फादर ऑफ जूलॉजी। ठीक है, यानी कि एरिस्टोटेल को फादर ऑफ बायोलॉजी भी कहा जाता है और उन्हीं को फादर ऑफ जूलॉजी भी कहा जाता है। ठीक है, अगला पॉइंट है विटाकर 1969 में क्या कहते हैं, क्लासिफाइड लिविंग ऑर्गेनिज्म इनटू 5 किंगडम। यानी कि विटाकर ने 1969 में जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनको क्लासिफाइड किया था 5 किंगडम में। कौन कौन से किंगडम में क्लासीफाई किए थे? पहला किंगडम आपका है मोनेरा, दूसरा आपका है प्रोस्टिस्टा, तीसरा आपका फंगी, चौथा आपका प्लेंटिया, पांचवा आपका है प्लेंटिया एंड एनिमेलिया। ठीक है, उसके बाद अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका है सेल। ठीक है, ये बेसिक पॉइंट हो गया। उसके बाद सेल से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सेल है अकॉर्डिंग टू सेल थ्योरी प्रपोज्ड बाय, जो है किसके द्वारा प्रपोज किया गया? स्केल्डियन एंड सचवान 1838। ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि सेल थ्योरी कब प्रपोज किए गए थे? तो 1838 में। ठीक है, अब सेल है क्या? सेल इज स्ट्रक्चरल एंड फंक्शन यूनिट ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म। यानी किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का सेल का स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होती है। ठीक है, यानी उसकी बनावट की एक यूनिट होती है, एक इकाई होती है। एन ऑर्गेनिज्म में बी कंपोज्ड बाई ऑफ ए सिंगल सेल। एक कोई भी ऑर्गेनिज्म एक सिंगल सेल से बनी हो सकती है जिसको हम लोग यूनिसेलुलर कहते हैं, और मेनी सेल जिसको, और मल्टीपल सेल से भी बनी होती है जिसको हम लोग कहते हैं मल्टी सेलुलर। ठीक है, अगला पॉइंट की ओर हम लोग बोलते हैं सेल आर 2 टाइप्स। सेल कितने प्रकार के होते हैं? 2 प्रकार के होते हैं। पहला होता है प्रोकार्योटिक, दूसरा होता है यूकार्योटिक। प्रोकार्योटिक में क्या होता है? विच लैक न्यूक्लियस एंड मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेल्स। ठीक है, यानी प्रोकार्योटिक सेल उसे कहते हैं जिसमें जिसमें लैक होता है किसका? न्यूक्लियस का एंड मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेन्स का। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अक्सर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है कि प्रोकार्योटिक सेल में, और ऑप्शन नीचे दिया रहेगा लैक न्यूक्लियस एंड मेम्ब्रेन बाउंडेड, लैक न्यूक्लियस एंड प्रेजेंट मेम्ब्रेन बाउंडेड, लैक न्यूक्लियस एंड प्रेजेंट लैक बाउंडेड ऑर्गेन, और प्रेजेंट न्यूक्लियस एंड प्रेजेंट मेम्ब्रेन बाउंडेड। 4 ऑप्शन रहेगा, 4 ऑप्शन में से आपको टिक करना होगा। तो सही क्या होगा? लैक न्यूक्लियस एंड लैक मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेन्स। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं यूकार्योटिक सेल। यूकार्योटिक सेल में क्या होता है? विच हैव न्यूक्लियस एंड विच हैव, जिसमें पाई जाती है न्यूक्लियस एंड मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेल्स। ठीक है, अगला पॉइंट की ओर हम बढ़ते हैं। अगली पॉइंट है अब ये जो प्रोकार्योटिक और यूकार्योटिक सेल है किन किन में पाए जाते हैं? ठीक है, तो प्रोकार्योटिक सेल इज फाउंड इन बैक्टीरिया में पाए जाते हैं, माइकोप्लाज्मा में पाए जाते हैं एंड ब्रूग्लिन एल्गी में पाए जाते हैं। ठीक है, यूकार्योटिक सेल किन में पाए जाते हैं? इन प्लांट में पाए जाते हैं, एनिमल्स में पाए जाते हैं एंड फंगी में पाए जाते हैं। ठीक है, इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं न्यूक्लिक एसिड के बारे में। न्यूक्लिक एसिड क्या होता है? दिस कंटेन द जेनेटिक इंस्ट्रक्शन यूज इन डेवलपमेंट एंड फंक्शनिंग ऑफ ऑल द लिविंग ऑर्गेनिज्म। यानी जो न्यूक्लिक एसिड होता है ये कंटेन करता है जेनेटिक इंस्ट्रक्शन, यानी कि जो हमारे जेनेटिक होते हैं, पूर्वज का जो जेनेटिक होता है उनका इंस्ट्रक्शन कंटेन करता है फॉर डेवलपमेंट एंड फंक्शनिंग ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म को फंक्शन ग्रोथ करने के लिए या फंक्शन करने के लिए ये जो जेनेटिक इंस्ट्रक्शन होता है उसको कंटेन करते हैं। ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं न्यूक्लिक एसिड। द कंटेन द जेनेटिक इंस्ट्रक्शन यूज इन, किसमें जेनेटिक इंस्ट्रक्शन कहाँ यूज होता है? डेवलपमेंट एंड फंक्शनिंग ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म को डेवलप्ड होने में और फंक्शन करने में इसको हेल्प करता है। ठीक है, दीज आर मेनली 2 टाइप। जो हमारा न्यूक्लिक एसिड है मेनली 2 टाइप होता है। कौन कौन है? डीएनए है पहला, दूसरा आरएनए है। अब हम लोग देखते हैं डीएनए क्या होता है। तो डीएनए शॉर्ट में हम उतना डिटेल नहीं जा रहे हैं, शॉर्ट में हर चीज़ को शॉर्ट में देखने के पॉइंट वाइज देखने की कोशिश कर रहे हैं ताकि सभी कम्पिटिटिव एग्जाम के लिए एग्जाम के 1-2 दिन पहले हम लोग इस शॉर्ट नोट्स को देख सकते हैं। अगर एग्जाम के 1-2 दिन पहले शॉर्ट नोट्स को देख लेंगे तो सारा कुछ रिवीजन हो जाएगा। ठीक है, तो डीएनए आपका क्या होगा? डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है? डिऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, ये पूछ लिए जाते हैं हल्के क्वेश्चन में कि डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है। 4 ऑप्शन दे देगा, डिऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड, डिब्रो न्यूक्लिक एसिड, डिब्रो एसिडिक, ऐसे करके कुछ ऑप्शन आपको दे दिया जाएगा। उसमें आपको अगर याद है डिऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड राइट आंसर है। ठीक है, इट इज़ ए लॉन्ग
पॉलीमर मेड फ्रॉम रिपीटिंग यूनिट सेल, यानी कि ये पॉलीमर है, लॉन्ग पॉलीमर है कि बना किससे होता है, रिपीटिंग यूनिट सेल से, ठीक है। कॉल्ड न्यूक्लियोटाइड है, जिसको हम लोग कहते हैं न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड से बना होता है। इट हैज़ 4 बेस, इसका भी 4 बेस है। पहला आपका एडिनिन, दूसरा है ग्यूनाइन, तीसरा आपका साइटोसाइन और चौथा आपका थायमाइन, ठीक है। किससे बना होता है, रिपीट यूनिट कॉल्ड न्यूक्लियोटाइड्स। इट हैज़ 4 बेस, पहला आपका एडिनाइन, दूसरा आपका ग्यूनाइन, तीसरा आपका साइटोसाइन और चौथा आपका है थायमाइन, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। डीएनए के बाद हम लोग अब आते हैं आरएनए के। दूसरा पार्ट क्या था, न्यूक्लिक एसिड का दूसरा सेकंड पार्ट क्या था, आरएनए। आरएनए को हम लोग क्या कहते हैं, राइबोन्यूक्लिक एसिड। राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। इट एल्सो मेड ऑफ लॉन्ग चेन न्यूक्लियोटाइड, ये भी न्यूक्लियोटाइड के लॉन्ग चेन यानी लंबी चेन न्यूक्लियोटाइड से ही बने रहते हैं। इट कंटेन यूरिकल इन प्लेस ऑफ थायमाइन, अच्छा उसमें जो बेस में 4th बेस था वो थायमाइन था, ठीक है। तो थायमाइन की जगह पे इसमें क्या रहता है, यूरेकल प्रेजेंट रहता है, ठीक है। यूरासिल प्रेजेंट रहता है, सॉरी। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ह्यूमन सिस्टम। सेल हम लोग पढ़ लिए, सेल के बाद न्यूक्लियोटाइड का शॉर्ट नोट हम लोग देख लिए। अब हम लोग शॉर्ट देखते हैं ह्यूमन सिस्टम के बारे में। तो ह्यूमन सिस्टम का क्या होगा, दिस सेल ऑफ ह्यूमन एंड अदर मल्टी सेलुलर एनिमल आर ऑर्गेनिज्म इनटू टिश्यू, ठीक है। 2 और मोर टिश्यू ग्रुप टुगेदर टू फॉर्म ऑर्गेन, यानी कि 2 और 2 से अधिक टिश्यू मिलकर ऑर्गेनिज्म बनाते हैं, ठीक है। एंड ऑर्गेनिज्म सिस्टम इज ए ग्रुप ऑफ ऑर्गेन दैट फंक्शन टुगेदर टू कैरी एक्ट ऑफ और प्रिंसिपल एक्टिविटी ऑफ द बॉडी। यानी देखिए, सेल मिलकर ऑर्गेन्स टिश्यू बनाते हैं, टिश्यू मिलकर ऑर्गेन्स बनाते हैं, ऑर्गेन्स मिलकर बॉडी बनती है, ठीक है। यही कहना चाह रहा है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। आगे आपका रेस्पायरेशन सिस्टम, जो हम लोग सांस लेते हैं उसको हम लोग कहते हैं रेस्पायरेशन सिस्टम। तो रेस्पायरेशन में भी एनारोबिक, रेस्पायरेशन में भी एनारोबिक विथ O2, विदाउट O2 एंड एरोबिक विथ O2, यानी कि जब रेस्पायरेशन हम लोग ऑक्सीजन बिना ऑक्सीजन के लेते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं एनारोबिक, अगर ऑक्सीजन के साथ भी तो ऑक्सीजन लेते हैं उसको कहते हैं एरोबिक, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको माइंड में रखिएगा। रेस्पायरेशन, अब ये जो टॉपिक हम लोग आगे देखने वाले हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको 3 स्टार दे दीजिएगा। इससे एक क्वेश्चन, अगर जो बायोलॉजी से आप बायोलॉजी को अच्छी तरह से पढ़ के जा रहे हैं, अगर बायोलॉजी से क्वेश्चन बनने का किन टॉपिक से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आती है, संभावना रहता है, प्रोबेबिलिटी रहता है, तो वो है ये टॉपिक। इस टॉपिक से मोस्ट को एग्जामिनेशन में एक क्वेश्चन तो रहते ही रहते हैं, मोस्ट ऑफ द एग्जामिनेशन। वो आपका रेस्पायरेशन ऑर्गन ऑफ एनिमल्स, चाहे वो आपका एसएससी सीजीएल हो गया, एसएससी जेई हो गया, बैंकिंग हो गया, रेलवे हो गया, एक क्वेश्चन इससे रहता ही रहता है, ठीक है। तो रेस्पायरेशन ऑर्गन ऑफ एनिमल्स है, यहाँ ऑर्गन्स आपका दिया हुआ है, यहाँ एनिमल्स दिया हुआ है। तो लंग्स कौन सा रेस्पायरेशन करते हैं, मतलब सांस कौन से लेते हैं, तो रेप्टाइल्स एंड मैमल्स, ठीक है। यानी जितने भी रेप्टाइल्स एंड मैमल के अंदर जो एनिमल्स आते हैं वो लंग्स से रेस्पायरेशन लेती है, ठीक है। स्किन से कौन रेस्पायरेशन होता है, किसकी रेस्पायरेशन होती है, तो फ्रॉग की, मेढक की, अर्थवॉर्म की एंड लीच की, ठीक है। गिल्स, फिशेस, टेडपोल्स एंड प्रॉन्स, ठीक है। टीचेन से होता है इंसेक्ट करता है, सेंटीपीड्स करता है एंड मिलीपीड्स करता है, ठीक है। बॉडी सरफेस आपका करता है, बॉडी सरफेस से रेस्पायरेशन कौन करता है, प्रोटोजोनस, प्रोलीफिला एंड कोरिलेंट्रस, ठीक है। बुक लंग्स से कौन करता है, स्पाइडर एंड स्कॉर्पियन, ठीक है। इसको कहते हैं बुक लंग्स से रेस्पायरेशन कौन करता है, स्पाइडर एंड स्कॉर्पियंस। बुक गिल से कौन करता है, किंग कोबरा, प्रॉन्स, क्रेफिश, डोफनिया, ठीक है। मेटल से कौन करता है, मोलस्का, जिसको उनको यूनियो कहते हैं। एयर ब्लेडर से लॉन्ग फिश एंड बोनी फिश, एग्जाम्पल लेबियो, ठीक है। एरिक स्क्लंग से कौन करता है, बर्ड्स, ठीक है। तो ये सारे ऑर्गेनिज्म का आपका रहा, जितने भी ऑर्गेन्स हैं, यानी कि जितने भी एनिमल्स है उसका ऑर्गेन्स मतलब रेस्पायरेशन ऑर्गेन्स रहा, ठीक है। रेस्पायरेशन ऑर्गेन्स ऑफ एनिमल्स, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। तो अगला पॉइंट, अगला टॉपिक को हम लोग बढ़ेंगे तो वो है ब्लड, ठीक है। तो ब्लड क्या होता है, ब्लड हम लोग ह्यूमन जिसको हम लोग कहते हैं लाइम्फेटिक सिस्टम, ठीक है। फ्लूइड कंटेन टिश्यू कंपोज ऑफ प्लाज्मा एंड ब्लड सेल, यानी जो ब्लड होते हैं उसमें क्या रहता है, प्लाज्मा रहते हैं, किनसे बना रहता है, प्लाज्मा एंड ब्लड सेल से रहते हैं। लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू कंपोज ऑफ बने होते हैं प्लाज्मा एंड ब्लड सेल से, ठीक है। आगे हम लोग ब्लड के बारे में बात करते हैं।
तो अगला कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट ब्लड के बारे में ये है कि एन एडल्ट पर्सन हैज़ 5 to 6 लीटर ब्लड, ठीक है। यानी कि जो एक एडल्ट पर्सन होते हैं, ठीक है, उनमें कितने 5 से लेकर 6 लीटर ब्लड पाए जाते हैं, ठीक है, एडल्ट पर्सन में। और उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इट इज ए स्लाइटली अल्कलाइन हैविंग pH 7.3 to 7.4, यानी कि जो ब्लड होता है वो स्लाइटली अल्कलाइन नेचर की होती है, जिसका pH क्या होता है 7.3 to 7.4। अक्सर एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाता है कि ब्लड का pH वैल्यू क्या है, ठीक है। तो ब्लड का pH आपका कितना है 7.3 से लेकर 7.4, मोस्टली एग्जामिनेशन में 7.5 भी लिखे रहते हैं, तो आपको 7.5 भी टिक कर सकते हैं। ये भी आता है कि ये किन नेचर का होता है, तो स्लाइटली अल्कलाइन नेचर का होता है, ठीक है। प्लाज्मा, जो हम लोग अभी बात किए थे कि ब्लड किन से बना रहता है, प्लाज्मा एंड टिश्यू से बना रहता है, ठीक है। अब हम लोग प्लाज्मा के बारे में बात करते हैं। तो प्लाज्मा इज ए पेल येलो ट्रांसपेरेंट, ठीक है। क्या होता है, कौन सा कलर का होता है, पेली येलो होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, एंड कंस्टिट्यूट अबाउट 60% वॉल्यूम ऑफ ब्लड, यानी कि जितने भी ब्लड है उसका 60% वॉल्यूम किनका रहता है, प्लाज्मा का रहता है, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। आगे ये कि प्लाज्मा इज कम्पोज ऑफ, जो प्लाज्मा है, अब प्लाज्मा बना किससे, तो प्लाज्मा इज कम्पोज ऑफ 90 to 92% वाटर, यानी कि जो प्लाज्मा है वो किससे बने होते हैं, 90 से 92% वाटर से बने होते हैं। 7% ऑर्गेनिक सब्सटेंस रहती है, जिसमें कहते हैं एल्बुमिन, ग्लाइलिन एंड फ्रीवोर्गेन प्रोटीन, ठीक है। एंड 1% जो रहता है इनऑर्गेनिक सब्सटेंस रहती है प्लाज्मा में, ठीक है। तो प्लाज्मा में क्या क्या बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मुँह पूछ लिए जाते हैं एग्जामिनेशन की। प्लाज्मा कंपोज ऑफ 90 to 92% ऑफ वाटर, 7% ऑर्गेनिक सब्सटेंस एंड 1% इनऑर्गेनिक सब्सटेंस, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं वाइट ब्लड सेल आर कलरलेस। ये देखिए कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि वाइट ब्लड सेल जो हमारे होते हैं वो कलरलेस होते हैं, न्यूक्लियोटाइड होते हैं, एंड ग्रेनुलर और एंगुलर होते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट कंपोनेंट ऑफ ब्लड क्लोथिंग और फ्यूरोगिन होता है, प्रोटोर्बिन, थ्रोप्लास्टिन, कैल्शियम आयंस एंड विटामिन के, ठीक है। अगला पॉइंट ये आपका ब्लड के बारे में हम लोग पढ़ लिए। जितना भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे लगा वो ब्लड के बारे में शॉर्ट नोट्स में, देखिए इसमें हम ज़्यादा डिटेल नहीं पढ़ सकते हैं, इसलिए जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे लगा कि ब्लड के बारे में, हार्ट के बारे में, ह्यूमन सेल के बारे में, रेस्पिरेशन सिस्टम के बारे में, जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मतलब कि जितने भी एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने के बाद जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट लगा, जहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे, मतलब जो कि एग्जामिनेशन में उन टॉपिक को हम इसमें शॉर्ट नोट्स में कवर किए हैं, जो टॉपिक मैक्सिमम एग्जामिनेशन में रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। तो उन टॉपिक को हम लोग शॉर्ट नोट्स में, सारा टॉपिक इसके अंदर नहीं है, लेकिन उन टॉपिक को हम लोग इस शॉर्ट नोट्स में कवर किए हैं और उस पॉइंट को कवर किए हैं जो कि मैक्सिमम एग्जामिनेशन में रिपीट हो रहे हैं उन टॉपिक को, ठीक है, जिनसे क्वेश्चन आते हैं। उन टॉपिक का शॉर्ट नोट्स इस वीडियो में हम लोग देख रहे हैं। अब हम लोग देखते हैं हार्ट के बारे में। तो हार्ट क्या, ह्यूमन हार्ट इज ए मायोजेनिक, ठीक है। कॉन्ट्रैक्शन इज इनिशिएटेड बाई ए पल्स प्रोड्यूस्ड बाई सीनो आर्टियल नोड, ठीक है, जिसको SAN नोड कहते हैं, ठीक है। लोकेटेड इन राइट एंट्री, यानी कि जो हमारे हार्ट होते हैं, ठीक है, ह्यूमन हार्ट इज ए मायोजेनिक होता है, ठीक है। और ये क्या कहाँ लोकेटेड रहता है, राइट साइड में लोकेटेड, राइट आर्टियम लोकेटेड रहता है, ठीक है, राइट साइड में लोकेटेड रहता है, ठीक है। इट इज कॉल्ड पीस मेकर, ठीक है, पेसिव मेकर, ठीक है। फर्स्ट हार्ट साउंड इज लव, यानी जो साउंड का जो पहला साउंड होता है, हार्ट का जो पहला साउंड होता है उसको हम लोग लव कहते हैं। एंड सेकेंड हार्ट साउंड इज कॉल्ड डव, ठीक है। अगला पॉइंट हम देखते हैं, कंट्रैक्शन ऑफ हार्ट इज कॉल्ड साइस्टोल, सॉरी, ठीक है, 120 mg, वाइल रिलैक्सेशन इज कॉल्ड डायस्टोल, ठीक है, जिसको 80 mg, यानी कि जब अर्थ कॉन्ट्रैक्ट करता है तो उसका होता है 120 mg वेट होता है, और जब रिलैक्स होता है तो 80 mg होता है, ठीक है, mmg होता है, mmHg होता है, ठीक है। अगला पॉइंट होता है एक्सक्रिएशन, ठीक है। एक्सक्रिएशन, ह्यूमन एक्सक्रिएशन सिस्टम इज ए कंपोज ऑफ 2 किडनी, ठीक है, न्यूरोपॉन इज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ किडनी, ठीक है। कलर ऑफ, अब देखिए अगला पॉइंट ये कि कलर ऑफ यूरिन इज पेपल येलो, ठीक है, पेली येलो, ठीक है, जो यूरिन का कलर होता है पेली येलो है। इट इज ड्यू टू पिगमेंट यूरोक्रोम, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि जो हमारे यूरिन का जो कलर है पेल येलो होता है, क्यों, ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ पिगमेंट यूरोक्रोम, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इसको याद रखिएगा, पिगमेंट यूरोक्रोम, ठीक है। अगला पॉइंट है वो, अगला पॉइंट ये है कि ह्यूमन यूरिन कंटेन, जो हमारे ह्यूमन का यूरिन होता है वो कंटेन 95% वाटर कंटेन करता है, 2% साल्ट होती है, 2.6% यूरिया होता है, 0.3% यूरिक एसिड होता है, यानी कि टोटल आपका 4 कंपोनेंट
हमारे यूरिन में पाया जाता है, पहला आपका 90% वाटर, 2% साल्ट नमक, 2.6% यूरिया पाया जाता है, 0.3% यूरिक एसिड पाई जाती है। ठीक है, आगे हम लोग बात करते हैं। अब हम लोग पीएच वैल्यू देखते हैं, यूरिन का पीएच वैल्यू क्या है, क्योंकि पीएच वैल्यू से ये सब ऐसे पॉइंट है ना जो एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाता है, अक्सर एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं कि पीएच वैल्यू ऑफ वाटर आती है, ब्लड का पीएच वैल्यू क्या है, यूरिन का पीएच वैल्यू क्या है। तो ब्लड का पीएच वैल्यू हम लोग देख चुके हैं, 7.3 से 7.4 रहता है। ठीक है, स्लाइटली अल्कलाइन इन नेचर होती है। ठीक है, पीएच वैल्यू ऑफ यूरिन इज अबाउट 6। ठीक है, यानी एग्जैक्ट होता है मिडलिक एसिड इसको कहते हैं। ठीक है, यानी कि यूरिन का जो पीएच वैल्यू होता है ये अबाउट 6 होता है, 6 के लगभग होता है, जिसको मिडलिक एसिड कहते हैं। ठीक है, एसिडिक होता है। ठीक है, अब एक अगला पीएच के बाद एक अगला पॉइंट और आ जाता है कि स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ यूरिन है। ठीक है, स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ यूरिन क्या होता है, तो ये होता है 1.015 से लेकर 1.025 के बीच में होता है। ठीक है, ये भी याद रखिएगा, ये भी डाटा याद रखिएगा, इससे भी क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, वॉल्यूम ऑफ यूरिन इज एक मतलब कि नॉर्मल इंसान के यूरिन का वॉल्यूम क्या होता है, तो 1 to 2 लीटर पर डे होता है, यानी 1 से लेकर 2 लीटर पर डे होता है। 3 मेजर पोर्शन ऑफ ब्रेन, अब हम लोग ब्रेन के बारे में देखते हैं कि 3 मेजर पोर्शन ऑफ ब्रेन आर रिकॉग्नाइज, यानी कि जो हमारे ह्यूमन ब्रेन होता है उसका 3 मेजर पोर्शन होता है। कौन कौन सा है, हीड ब्रेन होता है, मिड ब्रेन होता है एंड फोर ब्रेन होता है। ठीक है, अब हम लोग इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ ब्रेन देखेंगे, यानी जो हमारे ब्रेन है उसका इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है हर एक पार्ट के बारे में। ठीक है, यानी फोर ब्रेन क्या करता है, सोचने के बारे में, हंसने के बारे में, मिड ब्रेन है, हीड ब्रेन क्या करती है, केली ब्रोन क्या करता है। ठीक है, तो जितने भी हमारे ब्रेन है पार्ट है उनका सारा फंक्शन के बारे में देखेंगे। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है ब्रेन का फंक्शन, इसको भी हम लोग 3 स्टार देंगे, इससे भी क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, तो हम लोग शॉर्ट में डिटेल में नहीं देखेंगे, शॉर्ट में देखेंगे क्योंकि शॉर्ट नोट्स है। तो पहला आपका है फोर ब्रेन। फोर ब्रेन क्या करता है, स्मेल करता है, किसी भी चीज़ को स्मेल करने का काम होता है, फंक्शन होता है फोर ब्रेन का। थिंकिंग फोर ब्रेन का फंक्शन है, इंटेलिजेंसी फोर ब्रेन का फंक्शन है, मेमोरी, एबिलिटी टू लर्न फ्रॉम एक्सपीरियंस, यानी कि अनुभव से सीखना, ये भी फोर ब्रेन का काम है। विल पावर, ये भी फोर ब्रेन का फंक्शन है। रीजनिंग, नॉलेज, ये भी फोर ब्रेन का फंक्शन है। लाफिंग एंड वीपिंग, यानी हंसना रोना, ये सारा फंक्शन किसका है, फोर ब्रेन का। ठीक है, अगला हम लोग देखते हैं मिड ब्रेन एंड हीड ब्रेन। मिड ब्रेन एंड हीड ब्रेन क्या करता है, रिलैक्स सेंटर ऑफ विजुअल एंड एवरेटिंग सेन स्टेशन। ठीक है, उसके बाद हम लोग बात करते हैं कैरीबिलोम। ठीक है, मेंटेन पोस्चर, ओरिएंटेशन एंड इक्विलिब्रियम ऑफ बॉडी। ठीक है, बॉडी को इक्विलिब्रियम में मेंटेन रखता है। ठीक है, एसिडिक रेन इज कंपोज्ड ऑफ H2SO4 एंड NH। एसिडिक रेन इज कंपोज्ड ऑफ H2SO4, जो हमारे जो एसिडिक रेन होते हैं, ये हम लोग ब्रेन के बारे में देख लें। अब हम लोग देखते हैं एसिडिक रेन, जो हमारे बारिश होता है वो जानते हैं कि एसिडिक नेचर का होता है। तो एसिडिक रेन इज कंपोज्ड ऑफ, ये किससे बना रहता है, H2SO4 एंड NHO3। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि बहुत एग्जामिनेशन में आ जाता है कि एसिडिक रेन इज कंपोज्ड ऑफ H2SO4 NHO3, यानी और ऑप्शन में रहेगा H2SO4 CO3 या CO2, ऐसे ये भी रहेगा कि NH3 और HSO4 है, कुछ भी मतलब ऐसे ऑप्शन दे देगा। तो सही आंसर आपका क्या है, H2SO4 एंड HNO3। ठीक है, अब हम लोग पोल्यूशन की थोड़ा सा इन्वायरमेंट के बारे में देख लेते हैं कि मोटर व्हीकल कंट्रीब्यूट 60% ऑफ एयर पोल्यूशन इन मेजर सिटी, यानी कि जो मेजर सिटी है उसमें 60% पोल्यूशन का योगदान किसका है, वो है मोटर व्हीकल से 60% पोल्यूट होता है हमारे मेजर सिटी में। फोटोकेमिकल स्मोक कंपेरिजन ऑफ O2 H2O एंड PAN/ETC। ठीक है, क्लोरोफ्लोरिन कार्बन रिलीज इनटू स्ट्रेटोस्फीयर, जो हमारे एटमॉस्फेयर का स्ट्रेटोस्फीयर लेयर होता है उसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन रिलीज होता है, रिलीज फ्री क्लोरीन एटम डेट कॉज डिप्लेशन ऑफ ओजोन, यानी कि ओजोन, ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है ये फ्री क्लोरीन को रिलीज करता है, जिसके कारण से डिप्लेशन ऑफ ओजोन लेयर होती है। ठीक है, ओजोन लेयर का डिप्लेशन होता है। सीवेज इज द मेजर सोर्स ऑफ वाटर पोल्यूशन, यानी वाटर पोल्यूशन का जो मेजर सोर्स है वो है कि सीवेज है। ठीक है, नॉइज पोल्यूशन इज मेजर्ड इन डेसिबल, नॉइज पोल्यूशन को किस में मेजर किया जाता है, डेसिबल में मेजर किया जाता है। तो ये कुछ शॉर्ट नोट्स रहे मेरी तरफ से बायोलॉजी का, जो कि मुझे लगा कि एग्जामिनेशन ऑफ पॉइंट व्यू से इम्पोर्टेंट है। अगर ये 2 पेज का शॉर्ट नोट्स है, अगर ये आप एग्जामिनेशन के पहले अगर एक नज़र भी देख लें तो मुश्किल से कम से कम 1-2 नंबर का तो आपको हेल्प मिल ही जाएगा किसी भी एग्जामिनेशन में। अगर आप इसको एक नज़र से देख लें एग्जामिनेशन के पहले या पहले भी आपको देख लें तो कुछ आइडिया आपको मिलेगा, बेनिफिट रहेगा ही रहेगा, आपके लिए हेल्प होगा ही होगा। तो अगर मेरा कंटेंट आपको समझ में आई, अगर मेरा वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो हमारे चैनल को हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेस जो
आइकन है उसको दबा दीजिएगा, ताकि जो मेरे वीडियो का अपडेट आए वो जब मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। ठीक है, हमारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।